हम लड़के हैं जनाब। हमारे पैदा होते ही हमारे माथे पर नोट छापने वाली मशीन का ठप्पा लगा दिया जाता है, और जब बड़े होकर ये मशीन अच्छे से नोट नहीं छाप पाती तो इसे परिवार, समाज, दुनिया से ठुकरा दिया जाता है। इसकी कोई इज्जत नहीं करता। इसके फीलिंग्स, इमोशन से घंटा किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये दुनिया ऐसी ही है। हम लड़के बस एक नोट छापने वाली मशीन है, जिसमें से कुछ मशीनें बहुत अच्छा नोट छापती हैं, कुछ नहीं छाप पाती।